ये देखिए हमारा कपड़ा है, ये तो हम 4 फोल्ड में रख रहे हैं आस्तीन के लिए। इस आस्तीन को काटने के लिए हम यहाँ पे 3 इंच पे निशान लगाएंगे, 3 इंच पे, और इसको राउंड शेप कर लेंगे। ये है 13 इंच लंबी है और 6 इंच चौड़ी है। ये देखिए, इस पट्टी के ऊपर, पट्टी सीधी है और इसके ऊपर हम इस प्लेट्स वाली जो है स्टीम को रख के ज्वाइन कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारे ज्वाइन हो चुका है। अब हम इसको किसी सिलाई के ऊपर ऐसे पलट के इसको सिल देंगे। ये हमारी स्टीम जो है तैयार हो गई है, ये देखिए। और अब हम इसको सिल देंगे। ये देखिए, ये स्टीम तैयार हो गई है।